पूरे मोहल्ले में खाली एक 3 स्टोरी का नया घर था जिसमें 10 फैमिलीज शिफ्ट हो गई थी। तो उस टाइम ये सारी 10 फैमिलीज जो उन्होंने अपना शेल्टर वहाँ पे लिया था, और हाउस होल्डिंग जो भी इंपॉर्टेंट आइटम्स है वो इनके सब चले गए, सिवाय कुछ चीज़ें उन्होंने साथ उठाए थे जो उस टाइम हाथ में ले सकते थे। और ये बहुत शुक्रगुजार है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के, जिन्होंने इनको ये हट दिया, और हट के साथ जो ये ब्लैंकेट्स दे दी, क्विल्ट्स दे दी, उसकी वजह से ये बहुत शुक्रगुजार है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की। दुनिया जिसे कहते हैं जादू का खिलौना है, दुनिया जिसे कहते हैं जादू का खिलौना है, मिल जाए तो मिट्टी है, खो जाए तो सोना है। निदा फाजली साहब का ये शेर इस बच्ची के दर्द को बखूबी बयां कर रहा है। ये नन्हा बचपन इन टूटे खिलौनों में खुशी का सामान बटोर रहा है जो वक्त के जालिम हाथों ने छीन लिया है। मेरा नाम है यास्मीना, ये मेरी बेटी है 5 साल की। हम 5 साल से यहीं पे रहते हैं। जब सैलाब आ गया मेरा सब कुछ गया पानी में, कपड़े बर्तन वर्तन। मैं मरते दम तक आप लोगों का ऐसा कभी नहीं बोलूँगी आपने मेरे साथ क्या किया। आप खुदा ने आपको मेरे फरिश्ते बनकर लाए। अगर आप नहीं आते तो हम कहाँ जाते, किधर जाते, किस घर में रहते। ये बेचारी मर जाती ठंड में। जिंदगी के खोए सहारे को दोबारा पाने पर माँ का दिल दुआ से भरा जा रहा है। कहीं मासूम सा बचपन आज इत्मीनान से सो रहा है, कहीं बूढ़ी आंखों में आज भी सुकून है, कहीं एक परिवार साथ में अपना सुख दुख बांट रहा है, और कहीं माँ का दिल दुआ से भरा जा रहा है। ये पल, ये लम्हे आज हम देख पा रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की बदौलत। यही वो इदारा है जो निष्ठा और जिम्मेदारी से अपना दायित्व, अपना फर्ज निभा रहा है। भूखे को खाना खिलाएगा, उसे भगवान अपने आप निवाला देगा। जो शख्स अपनी कमाई से गरीबों, जरूरतमंदों में सदका करेगा, उसकी कमाई में बरकत अल्लाह करेगा। शुक्रिया पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया, शुक्रिया पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया, शुक्रिया पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया।